जय हिंद दोस्तों। स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल जीके ट्रिक विद गुप्ता में। तो जो भी नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूले। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट के साथ ऐसा हो रहा है कि वो मेंस का एग्जाम दे के आए हुए हैं, उसके बाद वो लगातार टाइपिंग की प्रैक्टिस कर रहे हैं, बट उनका जो स्पीड है वो बढ़ नहीं पा रहा है, चाहे वो हिंदी का हो या इंग्लिश का हो। अब बहुत सारों के मन में ये भी कन्फ्यूजन है कि वो कौन सा ऐप यूज करें, जैसा कि BSSC यूज करेगा टाइपिंग टेस्ट में। तो उन्हीं सभी का सॉल्यूशन आपको इसी वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और इस ऐप का जो लिंक है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से जाके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा और बहुत ही कम पैसे में आपको जो है लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। तो मेरा यही सलाह है आपसे, आप इस ऐप को जरूर यूज कीजिए। अगर आप पहले से भी किसी ऐप को यूज करते हैं, देखिए बहुत ही कम पैसे में आपको मिलेगा ये ऐप। तो मेरी यही सलाह है आपसे कि इस ऐप को आप जो है जरूर यूज कीजिए, बहुत ही फायदेमंद होगा। तो चलिए देखते हैं कैसा है ये ऐप और ये कैसे काम करता है। उसके बाद हम लोग जैसे इस ऐप को खोलते हैं तो बहुत सारा यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको, जैसे सेलेक्ट टाइपिंग लैंग्वेज का। तो इसमें देखिए हिंदी है, इंग्लिश और मंगल यूनिकोड है। ओके, जो कि हमारा मेन है इंग्लिश और मंगल यूनिकोड, जिसमें कि हमको टाइपिंग देना है। देखिए यहाँ पर सेलेक्ट टाइम ड्यूरेशन भी दिया हुआ है, चाहे आप 2 मिनट का दीजिए, 3 मिनट का दीजिए, 5 मिनट का दीजिए या 10-15 मिनट का दे सकते हैं। तो आप अधिकतर कोशिश कीजिएगा कि मैं 10 मिनट का ही दूं। और उसके बाद देखिए यहाँ बहुत सारा एक्सरसाइज है। देखिए ये बस एक ट्रायल वर्जन है, इसका जो पेड कोर्स जो है आप ले सकते हैं, जिसका कि लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और उसके साथ एक नंबर भी प्रोवाइड करूंगा जो कि उस कस्टमर केयर का है। वो कस्टमर केयर इतने अच्छे हैं कि आप जो है किसी भी टाइम उनको फोन करके उनसे पूछ सकते हैं, टाइपिंग एक्सपर्ट भी हैं वो। तो आपको जहां भी प्रॉब्लम हो रहा है टाइपिंग करने में, अधिकतर तो हिंदी वाले में ही प्रॉब्लम होगा कि बहुत सारे ऐसे वर्ड होते हैं जिनको कि लिखने में प्रॉब्लम होता है। उसके लिए आपको बार बार या तो यूट्यूब सर्च करना पड़ता है या किसी दोस्त के पास पूछना पड़ता है। तो वो सभी चीज जहां भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है, उन सभी को आप उनसे पूछ सकते हैं बेहिचक, 8 से 10 फोन करके उनको। तो चलिए देखते हैं कैसा है ये ऐप। देखिए नीचे में आपको सिलेक्ट एग्जाम का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें मोस्ट एग्जाम है, राजस्थान हाईकोर्ट LDC है, RPSCI है और SSC स्टेनो वाला भी है। तो अगर भविष्य में अगर आप सबका ये एग्जाम भी निकलता है तो उसमें भी आप लोग टाइपिंग जो है ऐप बार बार आपको खरीदना नहीं पड़ेगा और बहुत ही कम पैसे में आपको लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन इसमें मिलने वाला है। उसके बाद देख लेते हैं हम लोग, इसमें बहुत सारा एक्सरसाइज है। तो एक्सरसाइज देखिए कैसा होगा, चलिए टाइप टेस्ट में हम लोग करके देखते हैं। देखिए यहाँ देखिए, आप सोचिएगा कि बहुत छोटा छोटा लिखा हुआ है, तो आप जो इसको फॉन्ट को थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं। तो इतना ही रखिएगा, ज़्यादा बड़ा मत रखिएगा, क्योंकि इतना ही आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए यहाँ जो है जो लेआउट आपको मिलेगा वो इंस्क्रिप्ट मिलेगा और रेमिंगटन गेल मिलेगा और रेमिंगटन CBI मिलेगा। तो हम लोग रेमिंगटन गेल पे हम लोग करना है। जी हाँ, आप कन्फर्म रहिए कि आपको रेमिंगटन गेल पे ही टाइपिंग टेस्ट देना है, दूसरे के बात में मत रहिए और इसी पे आप लोग लगातार प्रैक्टिस करते रहिए। देखिए यहाँ हमने 2 मिनट का टाइपिंग टेस्ट सेलेक्ट किया था। और देखिए ये जो है स्पीडोमीटर है आपका, जितना भी आप स्पीड मारिएगा तो वो आपको यहाँ पे ये फ्लक्चुएट करेगा, इसका जो ग्राफ है। उसके बाद देखिए मैं सोच रहा हूँ कि मैं 2 मिनट का जो है एक टाइपिंग टेस्ट दे के दिखा दूँ, क्योंकि मैं भी लगातार प्रैक्टिस करता हूँ टाइपिंग के, तो मेरा भी कुछ खास स्पीड नहीं है, बट मैं कोशिश लगातार करता रहता हूँ कि मेरा स्पीड जो है जल्दी से इंक्रीज कर जाए। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ थोड़ा सा टाइपिंग। आप लोग भी जरूर देखिए, आपको एक मोटिवेट होंगे आप ये चीज़ देख के। अगर आपको BSSC में जॉब करना है तो आपको टाइपिंग में पास होना ही पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये टाइपिंग टेस्ट 2 मिनट का है। तो देखिए आप जो है मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं तो मैं कंसंट्रेट नहीं कर पाऊँगा। आपको जो है नज़र सीधा ही रखना है, ऊपर ही देखना है, ऐसा नहीं कि आप नीचे देखिएगा। कीबोर्ड देख के आपको जो है टाइपिंग नहीं करना है, और आप जो है सीधा ही देखने की कोशिश कीजिएगा और सीधे देख के ही ट्रैक टाइपिंग का प्रैक्टिस कीजिएगा। देखिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मेरा जो कंसंट्रेशन है वो लैप्स हो रहा है, तो मैं चुप ही रहता हूँ, नहीं तो मेरा स्पीड जो है वो कम होगा।
देखिए जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, रिजल्ट जो है आ चुका है, क्योंकि मैं मात्र 2 मिनट का ही टाइपिंग टेस्ट दे रहा था। तो देखिए यहाँ पे कैंडिडेट नाम लिखा हुआ है। देखिए रिजल्ट कैलकुलेशन मेथड एक दूसरा जो मेथड यूज करता है बीएसएससी अधिकतर इस टाइप से ही यूज करता है। तो इसमें मेरा ग्रॉस स्पीड जो है 34 का दिखा रहा है और नेट स्पीड जो है 31 का दिखा रहा है। और रिजल्ट जब हम कैलकुलेशन मेथड 2 के अंतर्गत आते हैं तो मेरा ग्रॉस स्पीड जो है 36.5 का आ रहा है और जो मेरा नेट स्पीड है 34 का है। देखिए मैंने जो टोटल जो वर्ड था वो 73 लिखे और जो मेरा जो लगभग जो सही हुआ था 68, यानी एक्यूरेसी मेरा 93.2 है। तो मुझे और भी अच्छे से मेहनत करना पड़ेगा तब मेरा टाइपिंग टेस्ट निकलने वाला। तो मेरा यही सलाह है आपसे, इस ऐप को आप जरूर परचेज कीजिए, क्योंकि देखिए सर, आप अगर पैसे इन्वेस्ट नहीं कीजिएगा, आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अगर आपको जॉब लेना है तो ऐसा नहीं कि आप एक ऐप पर यूज कर रहे हैं तो उसके आप आदी हो जाइएगा। लगातार आप सोचिएगा कि ऐसा ही मिले मुझे, मगर वहां जाके आपको डिफरेंट स्क्रीन मिलेगा, डिफरेंट कीबोर्ड मिलेगा, तो आपका जो स्पीड है वो ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा। और चलिए हम लोग देख लेते हैं कि इंग्लिश में कैसे हम लोग, इंग्लिश का क्या है इसमें फंडा। तो जैसे हम लोग इंग्लिश यूज करते हैं, यहाँ हम लोग जाकर इंग्लिश का यूज कर सकते हैं। तो इसमें भी बहुत सारा आपको टाइपिंग टेस्ट मिलेगा और एक्सरसाइज भी मिलेगा। तो हम लोग एक एक्सरसाइज निकालते हैं इसमें कि हम लोग दे सकें। देखिए यहाँ सब्सक्रिप्शन मांग रहा है मुझसे, तो मैं भी ये खरीदने वाला हूँ। जस्ट मैं ये भी चीज़ देख रहा हूँ, ट्रायल ले रहा हूँ तो कैसा है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप जो है इस ऐप को जरूर अपने में इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद देखिए इंग्लिश का, देखिए कितना अच्छा अच्छा, देखिए फॉन्ट जो है कितना मज़ेदार फॉन्ट है, और आप जो है इसको जरूर परचेज कर लीजिएगा। देखिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं 2 मिनट का इंग्लिश टेस्ट। और देखिए मेरा स्पीड क्या है इसमें जो है, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा नहीं तो फिर मेरा स्पीड जो है वो कम हो जाएगा। तो जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो मेरा रिजल्ट आ चुका है। 2 मिनट का ही मात्र मैंने टाइपिंग टेस्ट दिया। तो देखिए एक जो रिजल्ट कैलकुलेशन मेथड 1 है, तो उसमें मेरा ग्रॉस स्पीड जो है वो 48 का दिखा रहा है और नेट स्पीड 45 का दिखा रहा है। और रिजल्ट कैलकुलेशन मेथड जब 2 में हम लोग आते हैं तो मेरा ग्रॉस स्पीड 41 का आ रहा है और नेट स्पीड जो है मेरा 39 का आ रहा है। तो थोड़ा सा और भी इंप्रूव करने की जरूरत है, क्योंकि मैं अभी ये वीडियो बना रहा हूँ तो मेरा थोड़ा सा दिमाग जो है वो एक जगह कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा हूँ, दोनों तरफ मेरा दिमाग है। तो मैं इसी तरह आपका दिमाग रहेगा एग्जाम के टाइम, ठीक है। तो आप जो है यही, मैं यही बोलूँगा लास्ट लास्ट में कि इस ऐप को आप परचेज जरूर कर लीजिएगा। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।